एक घने जंगल में सभी जानवर मजे में रहते थे। उस जंगल का राजा था शंभू शेर, एक शांत, समझदार और दयालु शेर जो कभी बिना वजह किसी पर गुस्सा नहीं करता था। लेकिन उसी जंगल में रहता था बबलू बंदर, एक शरारती, चालाक और मस्तमौला बंदर जिसे हर दिन नई शरारत करने की सूझती थी। तरबूज वाली मस्ती। एक दिन शंभू दोपहर में पेड़ के नीचे सो रहा था। बबलू ने देखा और सोचा, आज कुछ धमाका करते हैं। वह भागकर एक तरबूज लाया और धीरे से शंभू के सिर पर रख दिया। जब शंभू खर्राटे मारता तो तरबूज ऊपर नीचे उछलता। सब जानवर देख कर हंसने लगे। शंभू जगा, तरबूज देखा और मुस्कुराया। बबलू की रोज की शरारतें। अब बबलू रोज कुछ नया करता। कभी शंभू की पूंछ में गुब्बारे बांध देता, कभी उसकी दहाड़ की नकल करता, तो कभी आम की टोकरी चुरा लेता। शंभू सब समझता था लेकिन हंसकर टाल देता। जंगल का मेला और डांस धमाका। जंगल में सालाना मेला लगा। शंभू ने तय किया कि वो जंगल योगा शो करेगा। बबलू को यह बहुत बोरिंग लगा। जैसे ही शंभू मंच पर योगा करने गया, बबलू ने गाय की आवाज निकाली, मेह मेह। सब जानवर हंसने लगे। शंभू ने बबलू को बुलाया और कहा, तू ही कुछ दिखा। बबलू बोला, मंकी डांस आता है। और फिर जो नाच हुआ उसने मेला हिला दिया। सब जानवर बबलू के फैन हो गए। शरारत की हद और खतरा। अब बबलू की शरारतें बेकाबू हो रही थी। एक दिन उसने पुल की रस्सियां खोल दी और हाथी गिर पड़े। वन सभा बुलाई गई। सबने कहा, बबलू सुधरे वरना जंगल से निकाला जाएगा। शंभू ने समझाया, मस्ती ठीक है पर हद में। बबलू ने अनसुना किया। बबलू फंस गया। एक दिन बबलू जंगल से बाहर आम खाने चला गया और शिकारी के जाल में फंस गया। बहुत डर गया। कोई है, बचाओ। शंभू को खबर मिली। वह दौड़ा आया, शिकारी को भगाया और बबलू को आजाद कराया। बबलू रोते हुए बोला, मुझे माफ कर दो शंभू भैया, मैं कभी फिर ऐसी गलती नहीं करूंगा। एक नया बबलू। उस दिन के बाद बबलू बदल गया। अब वो बच्चों को हंसाने में मस्त रहता, पेड़ों पर चढ़ना सिखाता और आम सब में बांटता। हालांकि वो अब भी कभी कभी मजाक करता, जैसे योगा के बीच डांस करना, लेकिन अब सबको हंसी आती, कोई नाराज नहीं होता। सीख शरारत में प्यार होनी चाहिए, तकलीफ नहीं। सच्चा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ दे, और सबसे जरूरी, हंसी बांटो, डर नहीं।